السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام كيف ورحمة الله حسابك؟ وعليكم السلام الحمد ورحمة الله لله وبركاته. الحمد لله بمعطو فيك إلا بالله. هم آج پر سيرت النبي کی خوبصورت کلاس میں بیٹھے ہیں تاکہ ہم بہت کچھ سیکھیں. سیرت کا سفر ایسا سفر ہے جو ہمارے کردار میں بہت سی چیزیں نمایاں کرے گا, ہمیں اپنی غلطیوں کا احساس دلائے گا, چھپی ہی منافقت سے آگاہ کرے گا, اور آہستہ آہستہ انشاءاللہ جب ہمارا دل بار بار سیرت کے پانی سے, سیرت کے موتیوں سے دھوتا جائے گا, تو ایسا ہو جائے گا انشاءاللہ کہ ہم امت محمدی کہلانے کے قابل ہو جائیں. حدیث نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے, حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ ایک شخص نے عرض کی, اللہ کے رسول, میرے بعض رشتے دار ہیں, میں ان سے تعلق جوڑتا ہوں اور وہ مجھ سے تعلق توڑتے ہیں, میں ان کے ساتھ نیکی کرتا ہوں اور وہ میرے ساتھ برائی کرتے ہیں, میں بردباری کے ساتھ ان سے درگزر کرتا ہوں اور وہ میرے ساتھ جہالت کا سلوک کرتے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا, اگر تم ایسے ہی ہو جیسے تم نے کہا ہے تو تم ان کو جلتی راکھ کھلا رہے ہو, اور جب تم اس روش پر رہو گے ان کے مقابلے میں اللہ کی طرف سے ہمیشہ ایک مددگار تمہارے ساتھ رہے گا. صحیح مسلم کی حدیث ہے 6525. زندگی میں مختلف حالات درپیش رہتے ہیں, اپس ڈاؤنز زندگی کا حصہ ہیں, کبھی خوشی ہے کبھی غم ہے, اور جب بار بار رشتے جوڑنے کی بات کی جائے تو جن لوگوں سے کہا جاتا ہے اکثر لوگ کہتے ہیں, ہمیں ہی کہتی ہیں, ہم تو کوشش کرتے ہیں لیکن ہمیں کوئی رسپانس نہیں ملتا, تو ہر بندے کو چاہیے کہ اس کی نظر صرف اللہ کی رضا پہ, اس کی نظر صرف اس بات پہ ہو کہ مجھے ان ریٹرن کیا مل رہا ہے, کیا میرا اللہ میرے اس عمل سے مجھ سے راضی ہو رہا ہے. اور اگر ایک ایسا عمل جس میں چاہے دنیا کے سامنے میری ذلت ہی ہو, رسوائی ہو, لیکن میرا اللہ مجھ سے راضی ہو جائے, تو اس قدم کو اٹھانے کے لیے کیا میرے اندر مشکل ہونی چاہیے؟ نہیں. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بار بار قرآن مجید میں رشتے جوڑنے کا حکم کیا ہے, اور رشتے کاٹنے والا ہم میں سے نہیں ہے. اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حدیث کتنی خوبصورت ہے کہ ایسا رشتے دار, آپ بار بار اسے رشتہ جوڑ رہے ہیں, آپ اسے نیکی کرتے ہیں, آپ بردباری کے ساتھ اسے ملتے ہیں, لیکن پھر بھی وہ آپ کے ساتھ جہالت کا سلوک کرتا ہے, آپ کو تانے دیتا ہے, آپ کا دل دکھاتا ہے, آپ کا ہاتھ جو ہے وہ پٹک دیتا ہے, لیکن کتنی خوبصورت بات ہے کہ ان کے مقابلے میں اللہ کی طرف سے ہمیشہ ایک مددگار تمہارے ساتھ رہے گا. جب بھی کبھی ایسی سچویشن میں ہوں تو ثابت قدم رہیں, مسکراتے رہیں, اور اس بات پہ پورا یقین رکھیں کہ اللہ کا مددگار فرشتہ میرے ساتھ ہے. پچھلی نشست میں ہم نے دیکھا کیسے ہی غزوہ بدر میں مسلمانوں کی کم تعداد, کم سامان ہونے کے باوجود بھی اللہ سبحانہ تعالیٰ نے انہیں فتح دی. آج ہم دیکھیں گے کیسے فتح کے بعد مسلمانوں نے کیا ریاکٹ کیا. قریش جو ان کی فتح سے تل ملا رہے تھے, ان کے دل عداوت اور بغض سے بھرے ہوئے تھے, اور وہ ہر صورت چاہتے تھے کہ مسلمانوں کو شکست دیں. انہوں نے کیا پلان کیا؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کیا ہدایات دی؟ صحابہ اکرام نے کیا ان پہ عمل کیا یا نہیں کیا؟ اور پھر اس کا رزلٹ کیا ملا؟ آئیے آج کی نشست کا آغاز کرتے ہیں. نحمدہ و نصلی علی رسولہ الکریم, اما بعد, فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم, رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی, رب زدنا علما, رب زدنا علما,
ربي زدنا علما اللهم فقهنا في الدين اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد ربي يسر ولا تسر وتمم بالخير آمين يا رب العالمين। आज हम एक और बहुत बड़े गजबे के बारे में पढ़ेंगे जिसका नाम है गजवाए अहद। ये शवाल 3 हिजरी में पेश आया। कुरैश अभी गजवाए बदर के इंतकाम की तैयारी ही कर रहे थे कि मकाम में करदा में इन पर एक और मार पड़ गई। हमने पिछली नशिस्त में देखा था कैसे सीरिया करदा में जब मुसलमानों ने कुरैश पे हमला किया, माल गनीमत की मकदार 1 लाख दिरहम थी और ये कुरैश के लोगों के लिए गजवाए बदर से भी ज्यादा तकलीफ देती। इसके बाद वो तिलमिला रहे थे, इनका गुस्सा भड़क उठा था और उन्होंने तैयारी की रफ्तार तेज कर दी। जब गुस्से में बंदा भर जाता है तो वो ये नहीं देखता कि आगे क्या होगा, बल्कि वो अपने गुस्से में हर हद पार कर देता है। रजाकाराना भर्ती का दरवाजा खोल दिया गया। आपको मालूम होगा कि जिस मुल्क में जंग हो रही होती है उसमें हर बंदे को जंग के लिए ट्रेन किया जाता है, चाहे छोटा है चाहे बड़ा है, चाहे वो उस रिलीजन का है चाहे गैर रिलीजन का है। इसी तरह उन्होंने हर बंदे को ट्रेन करना शुरू कर दिया और उन्होंने हर बंदे को भर्ती करना शुरू कर दिया जंग के लिए। हबशियों को भी भर्ती किया और तरगीब और तहरीज के लिए कुछ शायर मखसूस किए। उनका हौसला बढ़ाने के लिए शायरों को मखसूस किया गया जो शेर पढ़ते थे, गाने गाते थे। आगे हम देखेंगे औरतें नाचती थी और उनका बलबला उभरता था। और एक मुसलमान के लिए क्या चीज है जो उसका जोश उभारती है? कुरान की आयात, अल्लाह के अहकाम, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहदीस। और तरगीब और तहरीज के लिए कुछ शायर मखसूस किए, यहाँ तक कि 3,000 फौजियों का एक लश्कर तैयार हो गया। कितने फौजियों का लश्कर तैयार हुआ? 3,000। और गजवाए बदर में कितने कुरैश मक्का थे? 1,000। और अब कितनी तादाद हो गई है? ट्रिपल। अब हो गई है 3,000 फौजियों का एक लश्कर तैयार हो गया जिनके पास 3,000 ऊंट, 200 घोड़े और 700 जरहें थी। पहले तैयारी थी 1,000 कुरैश, कुछ ऊंट और कुछ जरहें। अब क्या हो गया? ट्रिपल द क्वांटिटी। 3,000 ऊंट, 200 घोड़े और 700 जरहें, मतलब कि पूरी पावर जान माल उन्होंने लगा दी। लोगों की तादाद भी बहुत ज्यादा कर दी। इस लश्कर के साथ कई औरतें भी थीं जिनका काम मर्दों को जंग के लिए भड़काना और जोश और बहादुरी की रूह फूंकना था। इसका सिपा सालार अबू सुफयान था और अलमबरदार बनी अब्दुद्दार के बहादुर थे। इस जंग के सिपा सालार कौन थे? अबू सुफयान। और पिछली दफा हमने देखा था कि अबू सुफयान का ही काफिला आ रहा था जिसके लिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम निकले थे, लेकिन जंग किसके साथ की थी? अबू जहल के साथ, जो उसमें मारा गया था। और पीछे कौन रह गया था? अबू लहब, जो जंग में शरीक नहीं हुए थे। अब जो जंग हो रही है गजवाए अहद, इसमें सिपा सैलार कौन है? अबू सुफयान। ये लश्कर ऐज़ और गजब से भरपूर मदीने के अतराफ में जा पहुंचा और जबले आइनैन और ओहद के करीब वादिये कनाता के दामन में एक खुले मैदान में डेरा डाल दिया। ये जुम्मे का दिन था और शवाल 3 हिजरी की 6 तारीख थी। जैसा कि मैंने पहले भी आपको बताया है कि पहले जंग के असूल होते थे, तरीके की जंग होती थी। ऐलान था कि जंग है, खुले मैदान में चले गए हैं, दोनों ओपोनेंट सामने आते थे और जंग करते थे। उधर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को लश्कर की आमद से तकरीबन 1 हफ्ता पहले खबर हो चुकी थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अलर्ट थे, उन्होंने बहुत जगह लोगों को भेजा हुआ था और उनको 1 हफ्ता पहले से खबर हो चुकी थी। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हंगामी हालात से निपटने और मदीना की हिफाजत करने के लिए फौजी तलाया गिरदी का इंतजाम फरमा लिया था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब पता चला कि जंग होने वाली है तो आप बिल्कुल रेडी थे, आपने हंगामी हालात के लिए फौज तैयार की थी। जब लश्कर पहुंच गया तो आपने मुसलमानों से दिफा के मुतल्लिक मशवरा किया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खूबसूरत आदत हम देख रहे हैं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर काम किस तरह करते थे? मशवरे से करते थे। आपकी राय ये थी कि मुसलमान मदीना के अंदर किला बंद हो जाएं
मर्द गली कूचों के नाकों पर लड़ाई करें और औरतें घरों की छतों से। रईसुल मुनाफिकीन अब्दुल्ला बिन उबई ने भी इस राय पे मुवाफ़क़त की। क्या कहा कि सब औरतें बूढ़े मदीना के अंदर इकट्ठे हो जाएं। जितनी तरफ से मदीना ओपन है वहां से सारे मर्द जो हैं उसका हिसार कर लें ताकि वो जंग के प्रोटेक्ट कर सकें, बाहर निकले ही नहीं। औरतें जो है वो घरों की छतों से देखें, अगर कोई आ रहा है तो उसकी इतला दें। अब्दुल्ला बिन उबई का मैंने पिछली नशिस्त में आपको बताया था, बहुत बड़ा मुनाफिक था। जब गजवाए बदर में फतह हुई तो इस्लाम तो ले आया लेकिन दिल से मुनाफिक था। उसने भी एग्री कर लिया कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सही कह रहे हैं। वो चाहता था कि घर ही बैठा रहे और जंग से पीछे रहने की तोहमत भी ना लगे। वो क्या चाहता था, क्यों एग्री किया कि मैं जंग में ना जाऊं, अब अगर जंग हुई ने ये गए तो मुझे जाना पड़ेगा और अगर मैं ना गया तो लोग कहेंगे ये मुनाफिक है। अपनी मुनाफिकत छुपाने के लिए उसने एग्री किया था। लेकिन जवानों ने जो जोश दिखाया और खुली जगह दो दो हाथ करने पर इसरार किया, जिसके दिल में जज्बा था ना, उसने कहा नहीं, हम तो ऐसे नहीं बैठेंगे, हम जाएंगे और उनसे लड़ेंगे। आपने इनकी राय मान ली और लश्कर को तीन दस्तों में तकसीम किया। पहला मशवरा क्या दिया गया कि औरतें बुजुर्ग बच्चे मदीना के अंदर रहें और जो मर्द हैं वो मदीना को घेर लें ताकि अंदर ही कोई दाखिल ना हो। इस पे अब्दुल्ला बिन उबई ने क्या कहा, बिल्कुल सही है, क्योंकि वो जाना नहीं चाहता था, मुनाफ्त छुपी हुई थी। अब ये बात अपने पे लेके देखें, बहुत दफा हमें दीन की अपॉर्चुनिटी से काम की हमें मिलती है लेकिन दिल से हम एग्री नहीं होते। किन में एग्री नहीं हूँ, सेम हाल अब्दुल्ला बिन उबई का था। वो चाहता ही नहीं था कि जंग पे जाए लेकिन जो चाहते थे उन्होंने कहा कि नहीं, हम जाएंगे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और लड़ेंगे। आखिर में जंग हुई, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लश्करों को तीन हिस्सों में तकसीम किया। गौर से सुनिएगा, एक दस्ता महाजरीन का जिसके अलम बरदार हजरत मौसिब बिन उमेर रजी अल्लाह ताला अन्हु थे। अलम बरदार होते हैं लीडर या सरबरा। दूसरा कबीला औस का जिसके अलम बरदार हजरत असीद बिन हुजैर रजी अल्लाह ताला अन्हु थे। और तीसरा हिजरत का जिसके अलम बरदार हजरत हबाब बिन मंजर रजी अल्लाह ताला अन्हु थे। असर की नमाज के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जबले ओहद का रुख किया और मकामे शीखैन पर पहुंचकर लश्कर का मुआयना किया। जो छोटे थे उन्हें वापस भेज दिया, अलबत्ते राफे बिन खतीज रजी अल्लाह ताला अन्हों को छोटे होने के बावजूद इजाजत दे दी गई क्योंकि इनको तीर चलाने में महारत हासिल। आपका जो हुनर होता है ना वो कई दफा आपको बहुत बड़े लोगों से भी आगे ले जाता है। इस पर समरा बिन हंदब रजी अल्लाह ताला अन्हों ने कहा, मैं राफे से ज्यादा ताकतवर हूँ, इसे बिछाड़ सकता हूँ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दोनों में कुश्ती करवाई और वाकई समरा ने राफे को बिछाड़ दिया, लिहाजा समरा को भी इजाजत मिल गई। लेकिन जो बच्चे, जो नौजवान सहाबी जिनमें क्वालिटीज थी, तीर अंदाजी कर सकते थे, लड़ सकते थे, उनको उनके जोश के बिना पे और उनके स्किल के बिना पे इजाजत मिल गई। मकामे शीखैन में ही आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मगरिब और इशा की नमाज पढ़ी, वही रात गुजारी और लश्कर की हिफाजत के लिए 50 पहरेदार मुकर्रर फरमाए। लश्कर की हिफाजत के लिए 50 लोगों को तायुन किया। अखीर रात में फजर से पहले कूच किया और शऊत नामी एक जगह पर फजर की नमाज पढ़ी। मोस्टली सफर जब आप देखेंगे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, तो रात का सफर किया जाता था क्योंकि रात के वक्त कहते हैं जमीन सिकुड़ जाती है और सफर आसान होता है, इसीलिए हमें भी टाइम भी सेव होता है। कोशिश करनी चाहिए कि अगर पॉसिबल हो तो रात का सफर करें। अब्दुल्ला बिन अबई ने बगावत कर दी, मुनाफिक था ना, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के निकल आया, रास्ते में क्या किया, मुनाफिक था, मुनाफिकत कर दी, बगावत कर दी और अपने 300 साथियों को लेकर वापस चला गया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दस्ता कितने सहाबा का था, 1,000। 300 लोग थे जो अब्दुल्ला बिन उबई मुनाफिक के साथ थे। उसने क्या किया, उसने बगावत कर दी और अपने 300 साथियों को लेके वापस चला गया। इसकी वजह से बनू सलमा और बनू हारिसा ने भी जौफ की लहर दौड़ पड़ी। करीब था कि ये दोनों गिरोह भी पलट जाते लेकिन अल्लाह ने उन्हें साबित कदम रखा। मुसलमानों की तादाद पहले 1,000 थी, अब 700 बाकी रह गई। कहते हैं ना, हौसला जो लोग तोड़ते हैं उनको देख के बहुत से हौसला मंदों का भी हौसला टूटता है। उसको देख के दो ऐसे ग्रोह जो बनू सलमा और बनू हारिसा के थे, जो कि मुनाफिक नहीं थे लेकिन उनके भी दिल में आया, ये क्या हुआ, वो पलटा लेकिन अल्लाह ने इनको नहीं पलटाया। क्या ऐसी चीज थी जो इनके अंदर थी जिसने इनको रोक लिया। इखलास, खालिस नीयत,
क्योंकि इनके दिल में मुनाफ्त करनी थी। कई दफा ऐसा होता है कि हम दीन की राह में चल रहे होते हैं, लेकिन दूसरों के अंडर इन्फ्लुएंस आके हो सकता है कभी हम एक कदम पीछे हों, लेकिन जिसके दिल में मुनाफ्त नहीं होती, जिसके दिल में इखलास होता है, अल्लाह उसका हाथ पकड़ लेता है। शैतान के वसवसा आना नेचुरल बात है, लेकिन दीन पे साबित कदम वही रहेगा जिसके दिल में इखलास और खालिस नियत होगी। इसी लश्कर को लेकर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुश्मन को मगरिब की सिमत छोड़ते हुए एक मुख्तसर रास्ते से ओहद की जाने पेश कदमी की, और ओहद की बुलंदियों को पुश्त की तरफ करते हुए वादी के सिरे पर वाकई ओहद पहाड़ की घाटी में नजूल फरमाया। इस तरह दुश्मन मुसलमानों और मदीने के दरमियान हायल हो गया। ये समझ लीजिए कि ये है ओहद की बात। चारों तीन तरफ से वो पहाड़ों से प्रोटेक्टेड है, दुश्मन नहीं आ सकता। सिर्फ एक जगह खुली थी, जहां पे आगे आप पढ़ेंगे कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कहा, 50 सहाबा को कहा था कि वो उधर जाके पहरा देंगे, बाकी तरफ से प्रोटेक्टेड है, हम जो हैं लड़ेंगे, लेकिन आपने उधर से नहीं हिलना। जहन में खाका बना ले कि तीन तरफ से पहाड़ों से प्रोटेक्टेड है, दुश्मन हमला नहीं कर सकता, सिर्फ एक छोटा कोना खुला हुआ है, उस कोने पे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ड्यूटी लगाई 50 सहाबा की, और उनके भी सरबरा थे, उनको कहा कि आपने वहां से नहीं मिलना, और फिर जंग शुरू की। यहाँ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लश्कर को मुरतब फरमाया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत ऑर्गेनाइज थे, पहले उन्होंने जगह देखी, जगह देखी, डिसाइड किया कि मैं किस तरह फौज को ऑर्गेनाइज करूंगा, उसके बाद आपने इस जगह के लिहाज से डिसीजन किए कि ठीक है यहाँ से ये महफूज है, इधर से हमें जरूरत नहीं है, जहां से ओपन है वहां से दुश्मन के खिलाफ हमें सहाबियों को रखना पड़ेगा। ऑर्गेनाइजेशन किसी भी चीज की सक्सेस में बहुत जरूरी होती है। यहाँ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लश्कर को मुरतब फरमाया, और अब्दुल्ला बिन जुबैर अंसारी रजी अल्लाह तआला अन्हु की कमान में जबले आइनैन पर, जो बाद में जबले रुमा के नाम से मारूफ हुआ, 50 तीरंदाज मुकरर फरमाए, और उन्हें हुक्म दिया कि सवारों को तीर मार कर दूर रखें और मुसलमानों की पुश्त की हिफाजत करें, और उन्हें ताकीद की। अब ये बात जो है ना, ये जुमला सब लोग बहुत बड़ा बड़ा लिखे, उन्हें ताकीद की कि जब तक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुक्म ना आए, अपनी जगह ना छोड़ें, ख्वाह मुसलमान फतायाब हो या शिकस्त खाएं। एक जगह जहां से दुश्मन के अटैक करने का बहुत ज्यादा चांस था, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि 50 तीरंदाज वहीं पे रहेंगे, जब तक मैं हुक्म नहीं दूंगा, चाहे शिकस्त हो चाहे फतह हो, आपने वहां से नीचे नहीं आना और तीर बरसाते रहना है, ताकि मुसलमानों की क्या हो, प्रोटेक्शन। उधर मुशरिकीन ने भी अपने लश्कर को मुरतब किया और मैदान जंग की तरफ पेश कदमी की। इनकी औरतें सफों में घूम घूम कर और दफ पीट पीट कर लोगों को जोश दिला रही थी, लड़ाई के लिए भड़का रही थी, जवानों को गैरत दिला रही थी, और ये आशार पढ़ रही थी, अगर पेश कदमी करोगे तो हम तुम्हें गले लगाएंगी और कालीन बिछाएंगी, अगर पीछे हटोगे तो रूठ जाएंगी और अलग हो जाएंगी। और अलमबरदारों को इनका फर्ज याद दिलाते हुए यूं कह रही थी, देखो बनी अब्दुद्दार, देखो कुश के पासदार, खूब करो शमशीर का वार। जब ये मैंने पढ़ा ना, तो 2 मिनट के लिए आंखें खुल गई। क्यों? कुफार का शेवा ये था कि अपनी औरतों को आगे भेजते थे, उनसे नाच करवाते थे, गाने गवाते थे, ताकि उनका जोश उभरे। ये तो मुसलमानों का काम है ही नहीं। लेकिन आज क्या हो रहा है? आज बिल्कुल हम कुफार के नक्शे कदम पे चल रहे हैं। जोश उभारने के लिए क्या औरत ही रह गई है जो हकीकी मुसलमान होगा? क्या वो औरतों से खुश होके उसमें अंदर जोश आएगा? यकीन जाने ये मुसलमानों का काम नहीं है। जब दोनों लश्कर करीब आ गए, तो मुशरिकीन का अलमबरदार और कुरैश के सबसे बहादुर इंसान तलहा बिन अबू तलहा अब्दुरी नमुदार हुआ। वो ऊंट पर सवार था, जैसे मैंने पहले बताया है, पहले जंग के भी असूल थे। दोनों फरीकैन एक दूसरे के सामने आ गए, एक बंदा इधर से आया, एक बंदा मुसलमानों से आया, एक बंदा कुरैश से आया, और जंग की इब्तिदा हुई। इसने दावत मुबादरत की, यानी जंग की दावत दी। जवाब में हजरत जुबैर बिन अवाम रजी अल्लाह ताला अन्हु आगे बढ़े, शेर की तरह जुस्त लगाई और ऊंट पर चढ़ पड़े, फिर इसे अपनी गिरफ्त में लेकर जमीन पर कूद गए और तलवार से जबा कर दिया। इस पर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नारा तकबीर बुलंद किया, और मुसलमानों ने भी नारा तकबीर बुलंद किया, अल्लाह अकबर।
कुरैश के लोग क्या कर रहे हैं, औरतें गाने गा रही हैं, उनका जोश जो है वो जज्बात उभार रही हैं। यहाँ पे क्या हुआ, मुसलमान गया शेर की तेजी से गया, उनको गिरा गया, और यहाँ पे क्या आवाज बुलंद हुई, अल्लाह हू अकबर। मुसलमानों की महफिलों में अल्लाह की आवाजें आती हैं, कुरान की आवाजें आती हैं, और किसी चीज की आवाजें नहीं आती। इसके बाद हर तरफ जंग के शोले भड़क उठे। खालिद बिन वलीद ने, जो इस वक्त मुशरिकीन के ग्रुप लीडर थे, 3 बार कोशिश की कि मुसलमानों की पुश्त पर जा पहुंचे, लेकिन तीर अंदाजों ने तीर बरसाकर उन्हें वापस पलटने पर मजबूर कर दिया। वो जो एक पॉइंट था जहां पे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 50 तीर अंदाजों को कहा था कि वहीं पे रहना है, वहां से खालिद बिन वलीद की नजर थी उस पॉइंट पे। वो बार बार कोशिश करता था कि वहां पर ऊपर चढ़े, लेकिन तीर अंदाज उसको रोक रहे थे ताकि वो ना चढ़ पाए। मुसलमानों ने मुशरिकीन के अलमबरदारों पर अपना हमला मरकूज रखा, यहाँ तक कि इनका मुकम्मल तौर पर सफाया कर डाला। ये कुल 11 दरात थे, इनके खात्मे के बाद इनका झंडा जमीन पर आ गिरा। जंग में जब कोई झंडा गिर जाता था उसकी बड़ी अहमियत थी, इसका मतलब था कि वो फरीक हार गया है। उधर से 11 बड़े बड़े लोग आए, मुसलमानों ने उनको शिकस्त दे दी और उनका झंडा जमीन पर गिर गया। मुसलमानों ने बकिया इतराफ में हल्ला बोल दिया, सफों की सफें उलट दी और मुशरिकीन की अच्छी तरह पिटाई की। अबू दुजाना और हमजा रजी अल्लाह ताला उन्होंने बड़े कारनामे अंजाम फरमाए। इस पेशकदमी और गलबे के दौरान में अल्लाह के रसूल के शेरे हजरत हमजा बिन अब्दुल मुतलिब रजी अल्लाह ताला अन्हु शहीद कर दिए गए। हजरत हमजा कौन? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा, आपके दूध शरीक भाई और आपके दोस्त। और बहादुर कितने थे कि जब हजरत हमजा रजी अल्लाह ताला अन्हु, हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु इस्लाम ले आए थे, तो मुसलमानों ने सफे बांध के खाना काबा में नमाज पढ़ी थी, अगर आपको याद हो, जब मक्का में थे। तो इसमें वो शहीद हो गए। उन्हें वैशी बिन हर्ब ने कत्ल किया, ये एक हबशी गुलाम था जो नेजा फेंकने का माहिर था। इसके आका जुबरैन मौतिम ने इससे वादा किया था कि वो हजरत हमजा को कत्ल कर देगा तो इसे आजाद कर देगा, क्योंकि हजरत हमजा रजी अल्लाह ताला अन्हों ने ही इसके चचा तोयमा बिन अदी को गजवाए बदर में कत्ल किया था। चुनाचे वैशी चट्टान की ओट में छुपकर हजरत हमजा रजी अल्लाह ताला अन्हों की ताक में बैठ गया। हजरत हमजा रजी अल्लाह ताला अन्हु मुशरिकीन के एक आदमी सबा बिन अब्दुल उजा के असल कलम कर रहे थे कि वैशी ने इनकी तरफ नेजे का रुख कर दिया और उसे उछाल दिया। वो गाफिल थे, नेजा इनके पैरों पर लगा और दोनों पांव के दरमियान से निकल गया, वो गिर गए और उठ ना सके, यहाँ तक इनकी शहादत वाकई हो गई। कहते हैं जिन्होंने इनको कत्ल किया, वो कहते थे मेरे इर्द गिर्द बहुत से मुसलमान गुजर रहे थे, लेकिन इनकी नजर थी ही हजरत हमजा पे। क्यों? कि वो मुसलमान थे नहीं, पर्सनल ग्रज था। उन्होंने शुरू से प्लान किया हुआ था कि वो हजरत हमजा को शहीद करेंगे। बहरहाल मुशरिकीन शिकस्त खाकर भड़क खड़े हुए, जोश दिलाने वाली औरतें भी भाग गईं। जो औरतें ऐसी होती है ना, वो कभी भी साथ नहीं देती, वो भाग गई। मुसलमान ने मुशरिकीनों को घेर लिया, वो इन्हें मार भी रहे थे और गनीमत भी समेट रहे थे, लेकिन इस मौके पर तीर अंदाजों ने गलती की और अपने मोर्चों पर डटे रहने का जो ताकीदी हुक्म उन्हें दिया गया था, इसके बावजूद गनीमत के चक्कर में इनके 40 आदमी पहाड़ से नीचे उतर आए। 50 लोगों को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्म दिया था के पहाड़ पे रहना है, वो तीरंदाज थे और मुसलमानों की पुश्त से हिफाजत कर रहे हैं। जब उन्होंने देखा कि मुसलमान फतायाब हो रहे हैं, तो 40 तीरंदाज माले गनीमत लूटने के लिए उतर आए, तो ऊपर कितने रह गए? सिर्फ 10। खालिद बिन वलीद, पहले भी हमने देखा कि वो कोशिश कर रहा था, ने इस मौके को गनीमत जाना और पहाड़ पर जो 10 आदमी रह गए थे इनका सफाया कर दिया। फिर पहाड़ के पीछे से घूमकर मुसलमानों की पुश्त पर आ गए और इनको नरफे में लेना शुरू कर दिया। इनके सवारों ने एक नारा बुलंद किया जिसे मुशरिकीन ने पहचान लिया, तो वो भी पलट पड़े कि अब हम गलबा पा रहे हैं। और इनकी एक औरत ने लपक कर झंडा उठा लिया। फिर क्या था कि बिखरे हुए मुशरिकीन इनके गिर्द सिमट आए और जम गए। यूं मुसलमान चक्की के दो पार्टों के बीच में आ गए, यानी हर तरफ से घेर लिए गए। और क्या वजह हुई? सिर्फ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक नाफरमानी। एक नाफरमानी में मुसलमानों का ये हाल हुआ। और आज हम किस किस तरह से अपने प्यारे नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नाफरमानी कर रहे हैं, और फिर हम सवाल करते हैं कि हमें गलबा क्यों नहीं आता।
जब हमारे बच्चों के चेहरों पे सुन्नते नबी नहीं सजेगी, जब उनके अफवार में किरदार में सुन्नते नहीं होंगी, जब उनके दिल में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत नहीं होगी, तो क्या ही वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बातों का मान रखेंगे। और एक बात ना मानने पे पता किस में बदल गई, शिकस्त में। इस वक्त रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पीछे तशरीफ फरमा थे और आपके साथ सिर्फ 7 अंसार और 2 महाजरीन थे। आपने पहाड़ के पीछे से खालिद के सवारों को नमूदार होते देखा तो नहायत बुलंद आवाज में पुकारा, अल्लाह के बंदों मेरी तरफ आओ। लेकिन इस आवाज को मुशरिकीन ने, जो मुसलमानों के बनिस्बत आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज्यादा करीब थे, पहले सुन लिया और इनके एक दस्ते ने तेजी से आवाज का रुख किया और रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ताबड़तोड़ हमला शुरू कर दिया। इनकी कोशिश थी कि मुसलमानों के पहुंचने से पहले ही आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का काम तमाम कर दें। इस मौके पे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कौन है जो इनको हमसे दफा करे, और इसके लिए जन्नत है, या ये फरमाया कि वो जन्नत में मेरा रफीक होगा। इस पर एक अंसारी ने आगे बढ़कर इन्हें पीछे धकेला और लड़ते लड़ते शहीद हो गए। इसके बाद मुशरिकीन ने फिर हमला किया और बिल्कुल करीब आ गए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर यही फरमाया। अब एक दूसरे सहाबी ने आगे बढ़कर इन्हें पीछे धकेला, वो भी लड़ते लड़ते शहीद हो गए। फिर तीसरे ने, फिर चौथे ने, यहाँ तक के 7 अंसारी शहीद हो गए। जब 7वें अंसारी सहाबी गिर गए तो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास 2 कुरैशी महाजिर बाकी बचे, एक तलहा बिन उबैदुल्ला रजी अल्लाह ताला अन्हो और दूसरे साद बिन अबी वकास रजी अल्लाह ताला अन्हो। चुनाचे अब मुशरिकीन ने अपना हमला रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर मरकूज कर दिया, यहाँ तक कि आपको एक पत्थर लगा जिससे आप पहलू के बल गिर गए और आपका निचला दाहिना रुबाई दांत टूट गया, निचला होंठ जख्मी हो गया, पूंछ सर पर टूट गई जिससे सर और पेशानी पर चोट आई, आंख से नीचे की उभरी हुई हड्डी पर तलवार की जर्ब लगी जिससे खून की 2 कड़ियां अंदर धंस गई, कंधे पर भी तलवार की एक सख्त जर्ब लगी जिसकी तकलीफ 1 महीने से ज्यादा अरसे तक महसूस होती रही। अलबत्ता आपने डबल डबल जरा पहना रखी इसलिए वो कट ना सके। एक गलती से कितना कुछ हो गया। ये सब कुछ इसके बावजूद पेश आ गया कि दोनों कुरैशी जान पर खेलकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दिफा कर रहे थे। चुनाचे हजरत साद बिन नबी वकास ने इस कदर तीर चलाए कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने तरकश के तीर इनके लिए बिखेरते हुए फरमाया, चलाओ, तुम पर मेरे माँ बाप फिदा हो। और तलहा बिन उबैदुल्ला ने तन्हा 11 अफराद के बराबर लड़ाई की, यहाँ तक कि उन्हें 35 या 39 जख्म आए। 35 दफा या 39 दफा उन्हें शैतान ने कहा होगा कि क्या कर रहे हो, मर जाओगे, लेकिन हर दफा जब वो तीर पकड़ते थे तो उनके अंदर से क्या आवाज आती थी, ला इलाहा इल्लल्लाह, नहीं कोई इलाह सिवाय अल्लाह। अपने हाथ पर तीर और तलवार रोककर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बचाया, जिसने इनकी उंगलियां जख्मी होकर शल हो गईं। जब इनकी उंगलियां जख्मी हुई तो इनके मुंह से सी की आवाज निकली। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर तुम बिस्मिल्लाह कहते तो तुम्हें फरिश्ते उठा लेते और लोग देखते रहते। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जंग के मैदान में इतने सख्त वक्त में भी तालीम दे रहे, हल्की सी आवाज उनके मुंह से क्या निकली, और उस पे भी कह रहे हैं कि अगर तुम बिस्मिल्लाह कह लेते तो तुम्हें फरिश्ता उठा लेता। इस मुश्किल तरीन घड़ी में हजरत जिब्राइल अलैहि सलाम और हजरत मिकाईल अलैहि सलाम उतरे और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से सख्त लड़ाई की। कुछ मुसलमान भी पलट कर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आ गए, उन्होंने भी जमकर दिफा किया। सबसे पहले पलट कर आने वाले अबू बकर सदीक रजी अल्लाह ताला अन्हो थे और उनके साथ अबू उबैदा बिन जराह रजी अल्लाह ताला अन्हो भी थे। अबू बकर रजी अल्लाह ताला उन्होंने चाहा कि आगे बढ़कर रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चेहरे से खून की कड़ी निकाल दें, उनके खुब गई थी उनके चेहरे में, लेकिन अबू उबैदा रजी अल्लाह ताला ने खुद इसरार करके खून की कड़ी निकाली जिससे इनका अगला दांत गिर गया, निकालते हुए उनका अपना अगला दांत गिर गया। इसके बाद उन्होंने दूसरी कड़ी निकाली तो दूसरा दांत भी गिर गया। इसके बाद आगे बढ़ के दोनों ने तलहा बिन उबैदुल्ला रजी अल्लाह ताला अन्हु को संभाला, वो शदीद जख्मी हो गए। इस दौरान मेरे रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास
अबू दजाना, मौसम बिन उमेर, उमर बिन खताब, अली बिन अबू तालिब वगैरह हम रजी अल्लाह ताला अन्हु भी आ पहुंचे। उधर मुशरिकीन की तादाद भी बढ़ती गई और इनके हमले भी सख्तर होते गए, मगर मुसलमानों ने भी बहादुरी के साथ मुकाबला किया। कोई तीर चला रहा था तो कोई दिफा कर रहा था, कोई लड़ भिड़ रहा था, कोई अपने जिस्म पर तीर खा रहा था। झंडा हजरत मौसम बिन उमेर रजी अल्लाह ताला अन्हु के हाथ में था। मुश्किन ने इनके दाने हाथ पर इस जोर से तलवार मारी कि हाथ कट गया। उन्होंने झंडा बाएं हाथ में पकड़ लिया, मुश्किन ने इसे भी काट दिया। इसके बाद उन्होंने झंडे घुटने टेक कर इसे सीने और गर्दन के सहारे लहराए रखा। इसी हालत में शहीद। क्या ऐसी बात ही सहाबा कराम में कि इतने जख्म पड़े हैं, इतनी तकलीफ हो रही है, लेकिन फिर भी वो नहीं रुक रहे। यह है ईमान, यह है इखलास, यह है आप सल्लल्लाहु अलैहि वाले वसल्लम से सच्ची मोहब्बत। आज अगर हमें दीन की राह में जरा सी कुछ करना पड़ जाता है, हम उफ उफ करते हैं। ऐसे तो दर्जे नहीं मिलते। इसीलिए तो सहाबा से अल्लाह राजी और वो अल्लाह से राजी। इनका कातिल अब्दुल्ला बिन कमा था। चूंकि हजरत मौसम रजी अल्लाह ताला अन्हु नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हम शक्ल थे, इसलिए इसने समझा कि इसने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कत्ल कर दिया है। चुनाच इसने पलट कर चीखते हुए कहा कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कत्ल कर दिए गए। ये खबर तेजी से फैल गई और इसके नतीजे में मुशरिकीन का दबाव कम हो गया, क्योंकि इनके ख्याल में अब इनका मकसद पूरा हो चुका था। कौन से सहाबी थे जिनकी शक्ल आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मिलती थी? हजरत मौसम बिन उमेर। जब उनको शहीद किया गया तो उन्हें ऐसे लगा कि उन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नाउजु बिल्ला शहीद कर दिया है, और ये खबर फैला दी, जिससे कुरैश जो थे वो इजी हो गए और सारा दबाव मुसलमानों पे आ गया। जब मुसलमानों ने नरगे में लिए जाने की कार्रवाई देखी तो वो उथल पुथल और बदनज़मी का शिकार हो गए और कोई मुतहदा मौके पे तैयार ना कर सके। चुनाचे बाज ने जनूब की तरफ फरार इख्तियार किया और मदीना जा पहुंचे। बाज ओहद की घाटी की तरफ भागे और इस्लामी कैंप में पनाहगीर हो गए। बाज ने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रुख किया और जल्दी से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास पहुंचकर आपका दिफा में लग गए। अक्सर मुसलमान नरगे के अंदर अपनी जगहों पर साबित कदम रहकर घेरने वालों से लड़ते फिरते रहे, लेकिन चूंकि कोई शख्स मुनज्जिम तौर पर इनकी कयादत नहीं कर रहा था, इसलिए इनकी सफों में इंतशार और बदनज्मी गालिब हो गई। डिसऑर्गेनाइजेशन से कितनी डिस्ट्रक्शन हो गई। आज अगर कहते हैं ना किसी को ऑर्गेनाइज हो, तो कहते हैं क्या फर्क पड़ता है, ऐसे भी तो पड़ी है चीजें, जरूरी थोड़ी है ऑर्गेनाइज। और सिर्फ एक डिसऑर्गेनाइज होने से कितना इंतशार फैला। हमारे लिए बहुत अमल का पॉइंट है अपने आप को ऑर्गेनाइज करो। जिस जिस लेवल पे आप ऑर्गेनाइज होंगे उतने ही आप स्मूथली काम करेंगे, और जब आप डिसऑर्गेनाइज होंगे, कहते हैं ना सुबह उठे अगर ये काम डिसऑर्गेनाइज हो जाए पूरा दिन ही डिसऑर्गेनाइज गुजरता है। इसीलिए ऑर्गेनाइजेशन की इम्पोर्टेंस को समझिएगा। लेकिन चूंकि कोई शख्स मुनज्जिम तौर पर इनकी क्यादत नहीं कर रहा था, इसलिए इनकी सफों पर इंतशार और बदनज़मी गालिब रही। पहली सफ पलटी तो पिछली सफ से टकरा गई, यहाँ तक कि हजरत हुजैफा रजी अल्लाह ताला अन्हो के वालिद यमान रजी अल्लाह ताला अन्हो खुद मुसलमानों के हाथों शहीद कर दिए गए। खुद ही मुसलमानों के हाथों मुसलमान शहीद हो गया डिसऑर्गेनाइज होने की वजह से। इसके बाद मुसलमानों ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कत्ल की खबर सुनी तो इनका रहा सहा जोश और होश भी जाता रहा। इनका जोश सर्द पड़ गया, वो टूट कर रह गए। हत्था के कितनों ही ने लड़ाई छोड़ दी, जबकि कुछ दूसरों को जोश आ गया और इन्होंने कहा उठो और जिस पार पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जान दी है इस पर तुम भी जान दे दो। कुछ लोगों ने कहते हैं इस वक्त ये भी सोचा कि हम जाते हैं और पनाह ले लेते हैं। अबू सुफयान से कहते हैं हम वापस आ गए। वो कौन लोग होंगे जिन्होंने सिर्फ असली ईमान नहीं, सिर्फ जब जंगे बदर में फतह हुई थी तब वो ईमान ले आए, लेकिन कुछ सहाबी ऐसे भी थे जिन्होंने कहा नहीं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की राह में ही हम शहीद होंगे। मुसलमान इन्हीं हालात से दोचार थे कि अचानक काब बिन मालिक रजी अल्लाह ताला अन्हु ने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देख लिया। इस वक्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नरगे में आए हुए मुसलमानों की तरफ रास्ता बना रहे थे। हजरत काब रजी अल्लाह ताला अन्हु ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दोनों आंखों से पहचाना, क्योंकि चेहरा खुद से छुपा हुआ था। उन्होंने देखते ही बुलंद आवाज में कहा मुसलमानों खुश हो जाओ, ये हैं अल्लाह के रसूल,
सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ये सुनकर मुसलमानों ने आपकी तरफ पलटना शुरू किया और रफ्ता रफ्ता 30 सहाबा रजी अल्लाह ताला अन्हो जमा हो गए। मुशरिकीन ने इनकी वापसी की राह रोकने की हर मुमकिन कोशिश की लेकिन नाकाम रहे, और इस कोशिश में इनके दो आदमी भी काम आ गए। इस हकीमाना तदबीर ने मुसलमानों को निजात तो मिल गई, लेकिन तीर अंदाजों ने जो गलती और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हुक्म की मुखालफत की थी, इसकी भारी कीमत चुकाना पड़ी। जब भी आप किसी लीडर के अंडर काम कर रहे होते हैं तो आप उस लीडर का इंतजार करेंगे, जो लीडर कहेगा वो बात मानेंगे। 13 साल जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुसलमानों को रोके रखा कि नहीं लड़ना नहीं लड़ना नहीं लड़ना, रुके रहे, नुकसान हुआ इतना नहीं। फिर जब जंग की इजाजत मिली लड़े, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की डायरेक्शंस को क्लियरली मानते रहे। पहला गजवा था, अटेंटिव थे, मानते थे। दूसरे गजवे में क्या हुआ, थोड़े ओवर कॉन्फिडेंट हो गए। कहते हैं ना, बात सुनी लेकिन पूरी नहीं माननी, और इतना बड़ा नुकसान उठाया। अमल का मोती हमारे लिए क्या है? जब तक आपका लीडर, आपका सरबरा अगर आपको किसी काम के लिए कहता है, जब तक वो आपको इस काम से हटाता नहीं है, आपने उधर से नहीं हटना। और जो ये कहते हैं कि क्या हो जाता है, बहुत कुछ हो जाता है एक के पीछे। मुसलमान नरगिस से निकलकर घाटी में करार पजीर हो चुके थे, तो इनमें और मुशरिकीन में बास हल्की और इनफरादी झड़पें हुई, लेकिन मुशरिकीन को आगे बढ़ने और मुकाबला करने की जुर्रत ना हुई, बल्कि वो मैदान में थोड़ी ही देर बाकी रहे। इस दौरान में मकतूलीन का मुसल्ला करते रहे। अस्तगफिरुल्लाह, मुसल्ला होता है उनके हाथ पांव काटना, उनके अज़ा काटना, यानी इनके कान नाक और शर्मगाहें काट डाली, पेट चाक कर दिए। हिंद बिनते उतबा ने हजरत हमजा रजी अल्लाह ताला अन्हो का पेट काट करके इनका कलेजा निकाला और इसको चबाया, लेकिन निगल ना सकी, इसलिए फेंक दिया और कान नाक वगैरह के हार और पासदेव बनाए। उधर उबी बिन हल्फ ने बड़े घमंड के साथ घाटी का रुख किया। उसका दावा था कि वो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कत्ल करेगा, लेकिन इसके बरक्स रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसको खुद और जरा के दरमियान हल के पास एक छोटे से तीर से ऐसी जरब लगाई कि वो अपने घोड़े पर कई बार लुढ़क लुढ़क गया और बैल की तरह चिंघाड़ता हुआ कुरैश के पास पलटा। फिर वापसी में मक्का के बिल्कुल करीबी मकाम सरिफ पहुंचकर मर गया। इसके बाद कुरैश के चंद आदमी आए, इनकी कयादत अबू सुफयान और खालिद बिन वलीद कर रहे थे। ये पहाड़ के बाज अतराफ में चढ़ गए। हजरत उमर बिन खताब रजी अल्लाह ताला अन्हु और महाजरीन की एक जमात ने लड़कर उन्हें पहाड़ से नीचे उतार दिया। बाज रिवायात से मालूम होता है कि हजरत साद बिन अबी वकास रजी अल्लाह ताला अन्हु ने तीर मारकर इनके 3 आदमी भी कत्ल किए। इस तरह मुशरिकीन के मकतूलीन की कुल तादाद 22 और कहा जाता है 37 हुई, जबकि मुसलमानों के 70 आदमी काम आए। 41 हिजरत के, 24 औस के और 4 महाजरीन के। इनके अलावा एक यहूदी भी मारा गया। एक हुक्म ना मानने की वजह से कितने मुसलमान शहीद हो गए। बाज अकबाल के मुताबिक इससे मुख्तलिफ भी है। अबू सुफयान और खालिद बिन वलीद ने आखिरी नाकाम कोशिश की बाद मक्का वापसी की तैयारी शुरू की। अबू सुफयान और खालिद बिन वलीद ने देखा, कोशिश उन्होंने पूरी की कि वापस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नुकसान पहुंचाएं, जंग जीत जाएं, लेकिन ऐसा ना हुआ। आखिर उन्होंने वापस मक्का की तरफ पलटने की कोशिश की। बहुत से लोग समझते हैं कि गजवाए ओहद में मुसलमानों को शिकस्त शिकस्त नहीं, फतह मुसलमानों की हुई थी, लेकिन बहुत फतह जो बहुत स्मूथली ली जा सकती थी, उसमें एक हुक्म ना मानने की वजह से बहुत ज्यादा डिस्ट्रक्शन हो गई। उधर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब घाटी के अंदर मुतमईन हो चुके, तो हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु मुहर्रिस थे, जो ओहद के अंदर एक चश्मा है, पानी लेकर आए, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पीने के लिए पेश किया। आपने कदरे नागवार बू महसूस की, इसलिए पिया तो नहीं, अलबत्ता इसे चेहरा धोया और सर पर भी डाल लिया, मगर इसके सबब जख्म से खून बहने लगा जो थम नहीं रहा था। लिहाजा हजरत फातिमा रजी अल्लाह ताला अन्हु ने चटाई का एक टुकड़ा जलाकर इस पर राख चिपका दी और खून थम गया। फिर मोहम्मद बिन मुस्लिमा रजी अल्लाह ताला अन्हो कुछ जायका पानी लेकर आए, जिसे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पिया और उन्हें दुआएं खैर दी। जख्म के सबब जोहर की नमाज आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बैठ के पढ़ी, और सहाबा रजी अल्लाह ताला अन्हो ने भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीछे बैठ कर ही नमाज अदा की।
इसी असना में अंसार और महाजरीन की कुछ औरतें भी आ पहुंची, जिनमें हजरत आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हो, हजरत उम्मे सलीम और उम्मे सुलैत रजी अल्लाह ताला अन्हो थी। ये पानी से मशकीजे भरती और जख्मियों को पानी पिलाती थी। आजकल औरतों को ये कह के महदूद कर दिया जाता है कि आपका काम है सिर्फ घरों में रहना, लेकिन जब आप गजबात पढ़ेंगे, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सफर आप पढ़ेंगे, तो आपकी अजवाज और औरतें साथ होती थी, उनकी हेल्प करती थी, जंग में मदद करती थी, जंगों में बैंडेजेस करती थी, एज अ नर्स काम करती थी, जख्मियों को पानी पिलाती थी। औरत का एक बहुत बड़ा किरदार है जिसे आज मुसलमानों ने छुपा दिया और ये कह दिया कि औरत तो बाहर निकल ही नहीं सकती, औरत सब कुछ कर सकती है लिमिटेशंस के अंदर रहते हुए। और औरत का एक खास मकाम है, औरत को जो इज्जत मिली है उसने उस इज्जत को कायम रखते हुए हर जगह अपना किरदार जरूर निभाना है। जब मुशकीन वापसी के लिए पूरे तौर पर तैयार हो चुके, तो अबू सुफयान जबले ओहद पर नमुदार हुआ और बावाज बुलंद बोला, क्या तुम में मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है? चेक कर रहा था कि क्या वो जिंदा है। किसी ने कोई जवाब ना दिया। इसने फिर कहा, क्या तुम में अबू कहाफा के बेटे अबू बकर हैं? किसी ने कोई जवाब ना दिया। इसने फिर कहा, क्या तुम में उमर बिन खत्ताब हैं? इस पर भी किसी ने जवाब नहीं दिया। उन्हें नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जवाब देने से मना कर रखा था। अब अबू सुफयान ने कहा, अच्छा चलो इन तीनों से तो फुर्सत मिली। ये सुनकर हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हो बेकाबू हो गए, बोले, ओ अल्लाह के दुश्मन, जिनका तूने नाम लिया है वो सब जिंदा है और अभी अल्लाह ने तेरी रुसवाई का सामान बाकी रखा है। अबू सुफयान ने कहा, तुम्हारे मकतूलैन का मुसल्ला हुआ है, मैंने इसका हुक्म दिया था, ना बुरा मनाया है। फिर इसने नारा लगाया, हुबल बुलंदो। हुबल कौन था? उनका बुत। क्या कर रहा है? उकसा रहा है, कह रहा है मैंने जो तुम लोगों के लोग मरे थे ना, उनका मैंने मुसल्ला, उनके आजा है काटे हैं, और मैंने ही उसका हुक्म किया था। बेसिकली क्या कर रहा है? प्रोवोक कर रहा है। और फिर अपने जो बुत थे उनका नाम दिया कि हुबल बुलंद हो। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा को जवाब सिखाया तो उन्होंने कहा, अल्लाह आला ओ बरतर है। अबू सुफयान ने फिर नारा लगाया, हमारे लिए ऊजा है और तुम्हारे लिए ऊजा नहीं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर जवाब सिखाया और सहाबा कराम ने कहा, अल्लाह हमारा मौला है और तुम्हारा कोई मौला नहीं। इसके बाद अबू सुफयान ने कहा, कितना अच्छा कारनामा रहा, आज का दिन जंगे बदर के दिन का बदला है और लड़ाई डोल है। हजरत उमर ने कहा, बराबर नहीं, हमारे मकतूलैन जन्नत में हैं और तुम्हारे मकतूलीन जहन्नुम में हैं। अबू सुफयान ने कहा, तुम लोग यही समझते हो, लेकिन अगर ऐसा हुआ तो हम नाकाम और नामुराद रहे। फिर अबू सुफयान ने हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु को बुलाया और कहा, उमर, मैं अल्लाह का वास्ता देकर पूछता हूँ, क्या हमने मोहम्मद को कत्ल कर दिया है? इतना उसको अंदर से था कि पता चल जाए कि क्या हमने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कत्ल कर दिया। हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु ने कहा, वल्ला नहीं, वो इस वक्त तुम्हारी बातें सुन रहे हैं। अबू सुफयान ने कहा, तुम मेरे नजदीक इब्ने कैमा से ज्यादा सच्चे और रासबाज हो। इसके बाद अबू सुफयान ने पुकार कर कहा, आइंदा साल बदर में फिर लड़ने का वादा है। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक सहाबी से फरमाया, कह दो ठीक है, अब ये बात हमारे और तुम्हारे दरमियान तय रहे। सुमुन बुकमुन उमयुन, बहरे गूंगे अंधे नहीं सुनते, जो मर्जी हो जाए। और अब जब इर्द गिर्द नजर दौड़ाती हूँ तो इतने ही बहरे गूंगे अंधे सामने फिरते हुए चलते फिरते नजर आ रहे हैं, जिनको दावत भी दी जा रही है उनको समझ नहीं आ रही, जिनको हक भी बताया जा रहा है उनको समझ नहीं आ रही। आज तो सबसे दुख की बात है कि उम्मते मुस्लिमा ही बहरी गूंगी और अंधी बन चुकी। क्यों नहीं हम जाग रहे हैं? हम किस ख्वाबे गफलत में हैं? या हम किस जंग का इंतजार कर रहे हैं कि हम पे पता नहीं कौन सा अजाब टूटेगा, कौन सी आफत आएगी, हमारी आंखें खुलेंगी और फिर हम हकी राह में जाएंगे? इतनी तक हमें तौफीक नहीं हो रही कि जो कुरान जो हदीस की किताबें हमारी शेल्फों की जीनत बनी है, हम उनको खोल के देख लें, कभी असल में समझ ही लें कि अल्लाह का एहकाम क्या है और उस पर अमल पैरा ही हो जाए। हमारे पास वक्त नहीं है।
हमारे पास टाइम नहीं है, हमारे बच्चे बहुत मसरूफ है दुनियावी तालीम लेने के लिए, तो अल्लाह ही हमारा हाफिज है और अल्लाह ही हम पे रहम करे, क्योंकि अगर हमने ये रविश जारी रखी तो हम में और मुशरिकीन में कोई फर्क नहीं है, हम सिर्फ नाम के ही मुसलमान, और जो मुसलमान सिर्फ नाम का होगा और अमल नहीं करेगा तो मुनाफिकीन की सबसे निचली दर्जे में होगा, और अल्लाह हमें बचाए क्योंकि मुनाफिकीन जहन्नुम के सबसे निचले गड़े में नहीं निकलते। देख लिया मैंने, बहुत दफा कहा मैंने, बहुत लोगों को कहा मैंने, नहीं निकलते हम, हमें क्यों रोके रखा है घर की लज्जतों ने, कारोबार की लज्जतों ने, खाने पीने की लज्जतों ने, दुनियावी चीजों ने। अल्लाह ने नहीं मना किया, लेकिन हम क्यों बैलेंस क्रिएट नहीं कर रहे। मैं आपको एक बात बता दूं, जिस औलाद के पीछे आप लोग कहते हैं ना कि हमारे बच्चे हैं हम नहीं निकल सकते, वही औलाद कयामत के दिन गिरेबान से पकड़ के हमें कहेगी कि माँ तुमने मुझे नहीं उठाया था नमाज के लिए, तुमने मुझे नहीं बताया था कि पर्दा करो, तुमने मुझे इस्लाम की तालीम नहीं दी थी, आपने तो कभी बताया नहीं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी कोई हस्ती थे, आप तो खुद शाहरुख खान की फैन थी, तो कैसे होता था कि मैं किसी और काफिर की फैन ना होती, मैं आप तो खुद सेल्फियां ले रही थी, तो कैसे होता कि मैं पर्दे में जाके बैठ जाती। मुश्रिक औरतों के बारे में पढ़ते हुए पता है ऐसे लगा जैसे अपने बारे में पढ़, अपनी बहू बेटियों के बारे में। अल्लाह ही हम पे रहम करे। इसके बाद अबू सुफयान वापस चला गया और मुश्रिकीन के लश्कर ने कूच का आगाज कर दिया, ऊंटों पर सवार थे और घोड़ों को पहलू में कर रखा था, इसके मानी ये थे कि इनका इरादा मक्के का था, यानी जंग खत्म हो चुकी थी। बजाहिर तौर पे ये जंग मुसलमानों को शिकस्त हुई, लेकिन शिकस्त नहीं हुई थी, मुसलमान जीत गए थे और पूरी तरह जीत जाते अगर तीर अंदाज आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात होती। इसके बाद वो पलट गए थे, मक्का की तरफ चले गए थे, और ये मुसलमानों पर महज अल्लाह का फजल था, क्योंकि मुशरिकीन और मदीना के दरमियान कोई न था जो इन्हें मदीना में दाखिल होने से रोक सकता। अगर वो मदीना की तरफ चले जाते तो क्या होता, मदीना पे काबिज हो जाते, क्योंकि कोई नहीं था, सारे लोग इधर आए हुए थे, ये खालिस्तन अल्लाह का फजल था। हमेशा याद रखें, जब भी हम ओवर कॉन्फिडेंट होंगे ना, एक जोर की ठोकर लगेगी, क्योंकि फिर वो अल्लाह ताला कहते हैं ना कि याद रखो मैं सब कुछ कौन कर रहा, मैं कर रहा, तुम नहीं कर रहे, सिर्फ तुम्हें तौफीक दी है। हमेशा याद रखें, हर चीज करने वाला अल्लाह है, और हर चीज में छोटी सी चीज, छोटी बात में भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत को पकड़े। कोई बात नहीं समझ आती, खोलें किताबें, खोलें, हमारे पास तो इतनी इजी मींस है, खोलें, तस्दीक करें और उस पे अमल पैरा हो। इसके बाद मुसलमान जख्मियों शहीदों की खोज खबर लेने के लिए मैदान में उतर आए, बाज लोगों ने बाज शहीदों को मदीना मुंतकिल कर दिया, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्म दिया कि उन्हें इनकी शहादत गाहों में वापस लाया जाए और सहारे शोहदा को गुसल और नमाज जनाजा के बगैर इनके कपड़ों ही में दफन कर दिया जाए। आपने दो दो और तीन तीन शहीदों को एक ही कब्र के अंदर दफन किया और बसा औकात दो शहीदों को एक ही कपड़े के अंदर जमा फरमाया और दरमियान में घास डाल दी और लहद में इस शख्स को आगे किया जिसे कुरान ज्यादा याद था। कैसी फजीलत है कुरान की, हर जगह बंदे को आगे ले जाता है, और फरमाया मैं इन लोगों के बारे में कयामत के रोज गवाही दूंगा। लोगों ने हंजला बिन अबू आमिर रजी अल्लाह ताला अन्हु की लाश इस हालत में पाई कि वो जमीन से ऊपर थी और इससे पानी टपक रहा था, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया फरिश्ते उन्हें गुस्ल दे रहे हैं। इनका वाक्या ये था कि उन्होंने अभी नई नई शादी की थी और बीवी के साथ ही थे कि जंग की पुकार पड़ गई, तो बीवी के छोड़कर सीधे मैदाने जंग में आ गए, फिर हालते जनाबत ही में लड़ते हुए शहीद हो गए, लिहाजा फरिश्तों ने उन्हें गुस्ल दिया और इसीलिए गुसीलुल मलाइका फरिश्तों के गुस्ल दिए हुए कहलाते हैं। हजरत हंजला बिन अबू आमिर रजी अल्लाह ताला अन्हु, इनको फरिश्तों ने गुस्ल दिया और इनका नाम क्या पड़ गया, गुसीलुल मलाइका, फरिश्तों के गुस्ल दिए हुए। हजरत हमजा रजी अल्लाह ताला अन्हों को इतनी छोटी चादर में कफनाया गया कि अगर सर ढांका जाता तो पांव खुल जाते थे और पांव ढांके जाते तो सर खुल जाता था,
चुनाचे पांव पर अजफज घास डाल दी गई, यही सूरत हाल हजरत मोसिब बिन उमेर रजीला ताला अन्हों के साथ पेश आई। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और मुसलमान शोहदा के दफन और इनके लिए दुआ से फारिग हो चुके तो मदीने का रुख किया। रास्ते में कुछ औरतें मिली जिनके अकारिब शहीद हुए थे। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन्हें तसल्ली दी और इनके लिए दुआ फरमाई। बनू दीनार की एक खातून आई जिनके शोहर भाई और बाप शहीद हो गए। शोहर भाई और बाप शहीद हो गए। जब इन्हें इन लोगों की शहादत की खबर मिली तो पूछने लगी कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का क्या हुआ। ये है हकीकी मोहब्बत। शोहर भी नहीं रहा, बाप भी नहीं रहा, भाई भी नहीं रहा, फिर भी किसकी फिक्र है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। लोगों ने कहा आप बेहमदिल्ला जैसा तुम चाहती हो वैसे ही हैं। खातून ने कहा जरा मुझे आपको दिखला दो। उन्होंने इशारे से बतलाया। जब इनकी नजर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर पड़ी तो बेसाख्ता पुकार उठी कि आपके बाद हर मुसीबत बीज है। मदीना पहुंचकर मुसलमानों ने हंगामी हालत में रात गुजारी। जख्म थकान और गम व अलम से इन्हें चूर चूर कर रखा था, फिर भी वो मदीने का पहरा देते रहे और रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिफाजत पर मुतईन रहे। उधर रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने महसूस किया कि दुश्मन की नकलो हरकत पर नजर रखना जरूरी है ताकि अगर वो मदीना वापस आने की कोशिश करें तो इनसे खुले मैदान में ही दो दो हाथ किए जाएं। ये थी गज़वाए ओहद, कैसे मुसलमान शहीद हो गए, कैसे उन्होंने अपना सब कुछ लुटा दिया और आज हम हैं नाम के मुसलमान। अल्लामा इकबाल ने क्या खूब कहा है, ये गाजी ये तेरे पुर इसरार बंदे जिन्हें तूने बख्शा है जोके खुदाई, दो नीम इनकी ठोकर से सहरा और दरिया समट कर पहाड़ इनकी हैबत से राई, दो आलम से करती है बेगाना दिल को अजब चीज है लज्जते आशनाई, शहादत है मतलूब व मकसूद मोमिन, ना माले गनीमत ना कीश्वर कुशाई, ना माले गनीमत ना कीश्वर कुशाई। अल्लाह सुबहान तआला से दुआ है कि अल्लाह सुबहान तआला हमारे अंदर ऐसा जोक शोक अता करे, अल्लाह अपनी मोहब्बत हमारे अंदर इतनी डाल दे कि वो लज्जत हमें महसूस हो। और यकीन जानिए जब अल्लाह की मोहब्बत दिल में आ जाती है तो वाकई ही दो आलम से करती है बेगाना दिल को अजब चीज है लज्जते आशनाई। और कई दफा मैं सोचती हूँ कि या अल्लाह ना मैंने तुझे कभी देखा सिर्फ महसूस किया, तेरी किताब पे ईमान लाई, और कभी कभी बैठ के इतनी लज्जत आती है, ऐसे लगता है कि वो लज्जत आपको सारी चीजों से बेगाना कर देती है। और इंशाल्लाह जब मेरा अल्लाह हम सबसे राजी हो जाएगा और कयामत के दिन जब हम उसके सामने हाजिर होंगे और वो मुस्कुरा के हमें देखे कहेगा कि मैं तुझसे राजी, चली जा जन्नत में, तो क्या ही वो पुरमुसरत होगा और वो लज्जत तो हम महसूस ही नहीं कर सकते। इसी दुआ के साथ कि अल्लाह हमें ईमान इखलास अता करे, हम हकीकी मुसलमान बन जाएं, हमारे इखलास और हमारी नियतों में जरा फर्क ना आए। अल्लाह सुबहानो ताला हमें हमारी औलादों को हमारे आने वाली नस्लों को दीन के लिए दीन के बेहतरीन कामों के लिए इस्तेमाल कर ले, हमें ऐसी माएं बना दे जो अपने बच्चों को दीन की तरफ रागिब करें। हमारे लिए सबसे पहले अल्लाह, फिर रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और फिर तमाम दुनिया के रिश्ते आ जाएं। अल्लाह सुबहानो ताला आपसे मुझसे राजी हो, पढ़ने में पढ़ाने में जो मुझसे गलती हुई अल्लाह मेरी पकड़ ना करे। अल्लाह सुबहानो ताला हमें इखलास और खालिस कर दे दीन के लिए। अल्लाह हमें अपनी मोहब्बत की लज्जत अता फरमाए। अल्लाह सुबहानो ताला आपसे मुझसे राजी हो जाए। आज के लिए इतना ही। सुभानक अल्लाहुम्मा व बिहमदिका अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंत अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु। اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم.